ये जो है ये मस्जिद गमामा देख सकते हैं। और आपको बताता चलूँ कि जितने भी ये आप देख रहे हैं मस्जिदें हैं, ये सारी जितना भी हैं ये यहाँ पे मौजूद है। हमारे यूट्यूब चैनल पे आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। هذا خلاها بالصوت. ये आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो है ये मस्जिद गमामा है। ये वो मस्जिद है जहाँ पे हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज इस्तिस्क़ा के लिए नमाज़ पढ़ाई थी और ईद भी यहाँ पर पढ़ाई थी। और ये तारीख़ी मस्जिद है, इसका जो है हमारे यूट्यूब चैनल पे इसकी वीडियो कंप्लीट मौजूद है, आप वहाँ पे जाके विज़िट कर सकते हैं। क्या है जरा